अपने बच्चों को खेती कराएंगे कभी? नहीं, क्यों? क्योंकि ऐसा होता नहीं है। Country's agrarian crisis. The crisis now has an official toll. The Maharashtra government has now said that as many as 1,000 farmers have committed suicide in the state in 2015 only. The highest number of farmers have taken their own lives is here, right here in Maharashtra, particularly in the Marathwada region. The numbers are already more than 400 farmer suicides in the first 3 months. This is the third successive year of drought in Bundelkhand. The losses have piled up so much that there is nobody other than the government that these farmers can turn to. I live with honor but see no alternative. How do I repay my loans? I have no respect left in society. It's foolish to commit suicide, but there is no other body was found hanging from that neem tree in his very own field where once again the cotton crop simply failed him. 300,000 farmer suicides in India over the last few decades, and that's extraordinary. And to the, I really don't know of any other case, Yogita any other country where you've had committed that many suicide cases. From March. He wasn't getting any money from cotton. He chose death over distress. This is about 50 to 60 feet and the water level is supposed to be until that mark, but it's not. Well, this place is supposed to be a dam. It's a dam. And it's all dried up. I'm right under the dam. Here, see the dam walls? The dam walls. This is Bead, the dam of Bead. All the water that is left is this, right here, that I see. I am at the base of the dam. I'm supposed to be submerged into the water. I'm supposed to be dead. Drown in the water, but I'm not. I'm right at the base of this dam. That's the problem with water. No monsoon, no water, water shortage. Oh. मैंने कभी नहीं देखा है पहले। अरे वो फिर वो जो फंदी बिंदी पेड़ का रहता है ना, वो भी कभी डाल। कभी कभी डालने के लिए तुम करा। Have you seen Have you ever seen anything like that? This is just to help her digest these. This green stuff that sometimes they can't digest because it's not proper for their digestion. इसके डैडी का ऑपरेशन हो गया मन के का उसका 1,50,000 18,000 तक रुपये लगे इसके पास नहीं थे वो
वो नहीं थी तो इसने क्या किया, वो नवी में पढ़ाई कर रहा था नाइन, तो उसने वो वडिल बैठ गए, उसने पढ़ाई छोड़ दी और इसके ऊपर उपजीविका चल रही है इसकी, तो उसने वो बिल पेड करके ये चालू कर दिया ये बेच के। ये सब खरीदने को लोन मिलता है क्या गवर्नमेंट से? लोन मिलता है लेकिन बीच में रहते हैं मिलता है पर वो नीति गिरी वैसा बहुत प्रॉब्लम आता है, करप्शन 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 ये गरीब गरीब लोग को इतने झंझट में नहीं गिरा तो अच्छा है, अपना जैसा चलता वैसा चलता। पहले ये ऐसा बारो बोलते अच्छा अच्छा ये सूख गया पूरा। इधर पानी रहता था क्या कभी? हाँ पानी रहता था, बारिश हुई बारिश हुई तो। There is a canal that is supposed to be the lifeline of this farm. The water supply should come from here. It connects directly to the dam, but it's pretty much empty. There's nothing here. They can't even afford, government can't even afford to send water through this canal because they are already in a reserve. Right now, walking on a check dam. This is supposed to be a check dam built by the government. I'm walking on the top of it. And both sides you can see, it's all dried up. मेन तो प्रॉब्लम पानी का है कि वो तो किसके हाथ में नहीं है कि पानी कब आएगा कब नहीं आएगा, और मुझे ऐसा लगता है कि एक साल अगर आपको अच्छा होता है ओके तो आप कुछ पैसे कमा लेते हो, पर अगर सेकंड ईयर कुछ नहीं होता है तो आपने पहले जो 3 साल के पैसे कमाए हैं वो तो सारे उसमें चले जाते हैं। तो उसमें सब कुछ इंक्लूड है, लाइक आपको अनाज लेना पड़ता है, उसके बाद बाकी का जो ये है कीटकनाशक जो होता है वो ख़रीदना पड़ता है, या फिर बाकी जो लोग काम पे आते हैं उनका रोज का सैलरी जो होता है वो देना पड़ता है, तो इतना बढ़ जाता है, ऊपर से गवर्नमेंट से लोन उठाना पड़ता है क्योंकि उस बंदे के पास पैसे होते नहीं है तो इंटरेस्ट से पैसे उठाता है। सो इवन दो आपने जो भी पिछले 3 साल का कमाया है अच्छा वाला वो 1 साल में आपको पूरा चला जाएगा, तो फिर इतना बंदा पैसा कहाँ से लाएगा? हाँ गवर्नमेंट के कोई अच्छे अच्छे प्लान है, जैसे वो फिर कभी कभी इंटरेस्ट वो माफ़ कर देती है, वो सिर्फ इंटरेस्ट माफ़ करती है, बाकी का वो घर क्या चलाएंगा बंदा? पता है खारा पानी मीठा पानी, जो खारा पानी है उसमें कुआ खोद के कुछ फ़ायदा नहीं है, आप वो पानी नहीं दे सकते हो खेती को। He's gonna look into one of the well, call it Bavri in local language. He's complaining that it's not enough water in there as well. Hardly enough to drink. 70 feet ka well hai. This well is about 70 feet deep and I can see absolutely no sign of water, not a single drop. Completely dry. I'd rather see a lot of flies in there. Ye isme pani kab tha? Pichle varsh pani. Pichle saal tha pani. Pichle saal tha pani. Is saal nahi hai bilkul bhi. Kitna kharcha aaya khodne ko? ₹5 लाख सरकार से कुछ मिला? नहीं। सरकार का एक स्कीम है ना जिसमें वो ₹1 लाख देती है कुआं खुदवाने को, पता है क्या? नहीं। पता है कि नहीं पता है? इनको पता ही नहीं है। पता नहीं है? सरकार अपने खेत में खुदवाने को ₹1 लाख देती है कुआं खुदवाने को, बावड़ी खुदवाने को। कैसा आया गन्ना इस बार? कुछ भी नहीं आया। पानी नहीं तो का अभी खर्चा चल जाता है? खर्च नहीं निकला उनका, खर्चा उतना नहीं। इधर रहते हो? नहीं नहीं गाँव में रहते, उनके एक भाई डॉक्टर है।
मृतक के भाई हैं। क्यों उन्होंने सुसाइड किया? शेती वाद होता 2-3 वर्षापासून, पिकी कमी झाली, नापिकी होई, नापिकी क्यों खराब हो रहा है, पिकी नापिकी कमी झाली, किसकी कमी? बारिश ना होने से। तो यहाँ से गवर्नमेंट की कोई हेल्प नहीं मिली आपको पानी के लिए, पानी पहुँचाने का या कुछ कुआं बनाने का या कोई पानी का कोई हेल्प नहीं मिला गवर्नमेंट से? नहीं, यह वर्ष तो नहीं, ये वर्ष नहीं मिला कुछ नहीं। अच्छा, लोन कितना था? 28,000। तो उसका लोन का गवर्नमेंट से कोई माफ़ी कोई हेल्प नहीं मिला नहीं। के लिए तो ये कर्जा कहाँ से था आपके ऊपर? सोसाइटी बैंक। बैंक के अलावा प्राइवेट लैंडिंग? प्राइवेट नहीं, सरकारी से। जो खेत में कुछ नहीं हुआ, हाँ। नापी की हुई करके उसने दारू ज्यादा पीना चालू, हाँ। कर दिया, उसकी वजह से ज्यादा दारू पीना चालू, हाँ। हाँ। भैया कैसा मेरा कर्जा फिटेगा? अच्छा, हाँ, कर्जा तो बढ़ते जा रहा है। So this is Manjalgaon dam, and as you can see, there's a bit of water here, but this is kind of there's only ray of hope I've seen so far. Everything is dried up. This is the only place I see water. It's not too much, but there's a bit of water, and there is a trade-off that you can't use this water for irrigation because then the city is gonna die off without water. So this water is actually used for supplying for drinking purposes to the entire city. This water is strictly for drinking usage and other usage, but not for irrigation. Because of the scarcity of water, government has a trade-off. They can't use this water for irrigation. The water levels are not as they should be, not up to the mark, not high enough, but it'll serve the purpose for now, until there's rain next year. This is more like an emergency reservoir. It's used only for emergencies and drinking needs. हाँ, पिताजी। आपका नाम? दत्तात्रेय गोविंद अकरणकर। आपके बेटे का नाम? गणेश। उनकी उन्होंने आत्महत्या की? हाँ। तो आत्महत्या क्यों की आपके बेटे ने? क्या फसल नहीं खेत में, ये सारा एक ही लड़का था? हाँ, एक ही। तो उसको टेंशन में चला गया? आपको कुछ ऐसा पता चला ऐसा होने से पहले कि वो दिमाग में टेंशन चल रहा? नहीं नहीं, पता नहीं चला ना, मैं मल्लेगांव को गया था। इसने कभी बताया नहीं कुछ आपसे? ऐसे बात नहीं की, चर्चा नहीं? नहीं नहीं, कुछ नहीं। गवर्नमेंट से कितना कॉम्पेंसेशन मिला आपको? गवर्नमेंट से क्या, 30,000 रुपये मिला था जी। 30,000 रुपये कैश? कैश। और बाकी का? बाकी का 70,000 रुपये अब देखिए। टोटल 1,00,000? 1,00,000। उसके अलावा और कोई मदद कहीं से? कुछ नहीं, कुछ नहीं बाहर से। कोई नहीं। तो अभी क्या करते हैं आप, अभी कैसे खर्चा चलाते हैं? क्या अभी? अभी खेती में कुछ नहीं है। उसको किसी को किराए पे देना है ऐसा कुछ नहीं? नहीं, घर पे खेती थी। अभी बैल अभी क्या है? अभी आसपास कोई बंधारा वगैरह है? कोई बंधारा नहीं। तो आप मतलब पूरा मानसून पे डिपेंड है? कपास, सोयाबीन। हमेशा से कपास ही करते हैं? कपास कर रहे हैं, ये साल बारिश नहीं हुई अभी। कितने सालों से नहीं हो रही बारिश? तीन सालों से बारिश नहीं, लेकिन ये साल तो बहुत कम है। तो आपका 10 एकड़ खेती, उसमें आपका कोई बोर वेल या बावड़ी ऐसा कुछ नहीं? बावड़ी है, भाई की आधा हिस्सा, मामा का आधा हिस्सा बावड़ी। तो उससे पानी नहीं आया? पानी नहीं, कुछ नहीं। लोन लिया है वाला बैंक का? कितना लोन लिया? ग्रामीण बैंक का 2,00,000 का है। सोसाइटी का 48,000 मेरे नाम पे, मिसेस के नाम पर 36,000 है। प्राइवेट 2.5 लाख है, बच्चे की शादी के बस्तरी वाला 3% 8% और जो बैंक से लोन मिला वो क्या ब्यांग, वो उनको मारूँ क्या ब्याज है 18% या 12%, उनको मारूँ आपने क्या मारूँ? बैंक से लोन आसानी से मिल जाता है? आसानी से नहीं मिलता, चक्रा मारना पड़ता, आमदनी से नहीं आई है। कैसे घर कैसे चलता है?
घर चला ना क्या दो आदमी खाली आप और दूसरा कौन पत्नी मिसेस तीन और लड़के कितने हैं आपके तीन आपको लगता है गवर्नमेंट को पेंशन देना चाहिए किसानों को क्या तुम लगता तो ये मिलने वाली थोड़ी चाहिए So this is the crop of the guy who committed suicide, and you can see this is the cotton, and what he's telling me is this is the third time he tried sowing it. He tried it in June, then it failed. He tried in July, it failed, and then he tried in August. So this is the crop of August, which is supposed to be at least 7 feet tall by now, but 7 feet is like at least this much. There shouldn't be any space to even walk on these boundaries, but as you can see, these are literally tiny. This is nothing. Is absolutely nothing. It should be coming out on its own by now, but none. They have not even blown up yet. We can't even recover your initial investment. Nothing. It's a destroyed crop. And that's pretty much the story at a lot of places. Cotton crop takes a lot of water. There are reasons, they have their own reasons why they still grow cotton because it's a cash crop. However, since there's no water, you just can't grow cotton. And it's pretty much the same story across the board. ये ड्रिप से फायदा क्यों नहीं हो रहा इधर ड्रिप ऊपर के पास ड्रिप से फायदा ऐसा नहीं होता सर ऊपर का पानी अगर हो होगा बोलते ना वो जमीन का पेट नहीं भरा इसकी वजह से ऐसा हो गया नहीं तो बारिश थोड़ी बहुत भी अच्छी थी और ड्रिप रहता था तो इसकी हाइट 6-7 फुट हो जाती थी इसकी मतलब ये ड्रिप लगाने के बावजूद भी इसके कितना छोटे छोटे पौधे छोटे ये कुछ इसका फायदा ही नहीं खर्चा भी नहीं निकला इसका अभी तक और जमीन भी बहुत ड्राई लगभग इनके 2.5 एकड़ में करीब से 3 लाख रुपए तक खर्चा हुआ होगा पूरा 3 लाख रुपए तक पूरा अगर वो खर्चा भी निकलता है तो हम खुश है लेकिन ये साल ऐसा है या खर्चा भी नहीं निकल रहा है और इधर ये टका ब्याज का टका कितना रहता है प्राइवेट और गवर्नमेंट का ब्याज का गवर्नमेंट का कम रहता है गवर्नमेंट वाले क्रॉप लोन देते 10% से 10% साल का 10% लेकिन यहाँ प्राइवेट वाले जो रहते आदमी कैसा उनके पास जाता है उसके वजह से देते किसी को 5 से देते किसी को 10 से देते हैं किसी को 3 से देते हैं आदमी देख के पैसे देते हो 3 महीने का 100 रुपये अगर तुमने दिया मेरे को आपको 1 महीने के बाद 110 रुपीज आपको देना पड़ेंगे 110% 120% साल का इन अ मंथ इट शुड बी आउट बट इट कांट बी बिकॉज़ इट्स प्रीटी मच नथिंग एज यू कैन सी इट्स नथिंग दिस एब्सोल्युटली नथिंग दिस बिकम अ फॉडर फॉर द बफलोस रादर ही स्पेंट अबाउट 1 lakh इन दिस बट ही इज नॉट गोना गेट एनीथिंग So that's pretty much the entire scenario. That's the scenario all across, whether it's cotton, whether it's jowar, whether it's sugarcane, it's everywhere, it's rampant. गन्ना काय को डाल रही है उसमें और दूसरी फसल काय नहीं इधर पानी का इतना प्रॉब्लम है ना तो गन्ना में तो पानी ज्यादा लगता है पानी जस्ता लगता है ना किधर से लाओगी पानी इधर कैसे आता पानी इधर बोरवेल बोर है ये खेत में बोर है कितना बड़ा खेत है ये तुम्हारा खेत है ये तो अभी इसको तो पानी बहुत लगेगा काय करता येते दुसरं आम्ही लेकर गेले ऊस तोडायला सगळे आम्ही दोघं घरी मतारा मता लिंगला तर काही पाहिजे ना आम्हाला काहीतरी काय लागत नाही दो लड़के उनके गन्ना तोड़ी के लिए दूसरे तरफ गए हाँ। खाने को कुछ नहीं है बोल के कुछ कर रहे तो गन्ना के अलावा दूसरा काय नहीं गन्ना के अलावा और भी है ना तुअर है ये अपना केला है और ये तीसरा कौन सा ये ज्वार वगैरह ये सब काय नहीं करते गन्ना काय को करते पानी पुरत नहीं त्याला जास्त ये आपलं कसं उंच भागात दोघाचं येतच एवढं गन्ना में पैसा ज्यादा मिलता है क्या
पैसा कसा मिळतो पण आपल्या त्याने खुरपण होत नाही मग आपलं कसं एकदा खुरपण घेतल्या खाली बाईला तो उम्र के हिसाब से उनको ज्यादा काम होता नहीं इसलिए गन्ना शॉर्ट कट अच्छा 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 तो गन्ने में कम काम लगता है कम ही लगता है अच्छा अच्छा We just came to know there is a suicide in Kharat about 10 days ago. Just gonna visit the place and talk to the person. On our way to Kharat, we found this guy on the road who was walking from Yavatmal all the way to Kharat. So let's see who he is. Naam kya hai aapka bhai sir? Mera? Haan ji. Madhukar Vishwanath Khandare. Aur aap Yavatmal se pedal pedal aa rahe the? Nahi ji. Jam tak aaye? Jam se. Jam se. Kya karte hain aap? मजूरी का हाँ। ये 2012 में इनको घर मिला था गवर्नमेंट स्कीम में ये घर मिला हुआ है गवर्नमेंट स्कीम जिसको घर नहीं है जिसको घर नहीं है उसकी हाँ बट इट हैज नथिंग टू डू विद सुसाइड सुसाइड की वजह से नहीं नहीं उसके वजह से नहीं है दिस इज रिडिकुलस क्योंकि जब वो घर दे सकते हैं तो वो कर्जा माफ क्यों नहीं कर सकते वो बिल्कुल अजीब गवर्नमेंट 65-70 कितना लागत का था कितना दिया था सैंक्शन किया था सैंक्शन 65,000 65,000 में घर दे सकते हैं और 28,000 का वो नहीं दे सकते तो अभी कितनी आमदनी हो जाती है महीने की आमदनी का ही सांगता येत नाही आता हे मिनिमम मॅक्सिमम 1,000 किंवा 2,000 4,000 महीने का उसे काम चल जाता है आपका नहीं कसं चालणार आहे काम फिर कैसे करते हैं आप कैसे चलाते हैं आतापर्यंत भागत होता तर माणूस होता तेव्हा आता कसं होणार आहे जब तक आदमी था तब तक कैसे भी गुजारा हो जाता था लेकिन अभी पूरा बर्डन इनकी इस पे आ गया और भी बाकी लोग भी ऐसे ही हैं इधर हो सारे लोग शराब पीते नहीं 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 ये आता एक डुकर अच्छा पीतेस ना अभी बच्चों के लिए क्या प्लान है आपका आता तो कोई प्लान नहीं आता शिकत है एक शिकत है ते गौरव पाटिल मैं इजड़ी नांदेड़ के नज़दीक 20 किलोमीटर के ऊपर गांव है मेरा इजड़ी नाम है गांव का और वहां मैं खेती करता हूं और खेती से जुड़कर एक कृषि उद्योग भी चलाता हूं आज तो मैं इसलिए आया कि मैं गत 3 साल से एक किसान बिरादरी नाम का एक संगठन चलाता हूं जो किसानों की समस्या है किसान आत्महत्या कर रहे उनके ऊपर गवर्नमेंट ने क्या करना चाहिए सिर्फ गवर्नमेंट को सजेशन देने के काम के बारे में काम करता 20 साल से मैं सुन रहा हूँ ये जो वाटर सेड डेवलपमेंट प्रोग्राम चलता है हमारे राज्य में चलता है बाकी राज्य में भी चलता है तो इसका 20 साल में तो बहुत सारा पानी निकलना चाहिए था मगर गया कहाँ करोड़ रुपये उसके ऊपर खर्चा हुए रहे मगर हाँ कहाँ हो गया उसका वाटर रिचार्जिंग ये जो है सर ये मुख्यमंत्री के नाम से लिखे वाला फॉर्म है ये हमारे को पेंशन दो बोल के ये खुद जो किसान है वहाँ गाँव का जो बूढ़ा है उसने लिखे वाला है मुख्यमंत्री को मैं अभी बूढ़ा हूँ मुझे कोई काम नहीं होता और मुझे जो चाहिए तो अभी पेंशन चाहिए और जो जिंदगी का बचा टाइम है 10 साल 8 साल जो भी मिलेगा वो मैं स्वाभिमान से जीना चाहता हूँ इसलिए मुझे स्वाभिमान के जीने के लिए एक 2,000 की मदद मुझे देना चाहिए गवर्नमेंट ने कल्याण का प्रोग्राम बोल के गवर्नमेंट का बूढ़े किसान है सर उनके लिए पेंशन की आवश्यकता है जो किसान है खेत मजदूर है किसान है खेती करने वाले हैं उनके लिए तो बहुत जरूरी है वो एक सामाजिक सोशल प्रॉब्लम है संतोष क्या उम्र थी उनकी वही क्या होता 28 वर्ष क्यों किया उन्होंने सुसाइड क्यों किया आत्महत्या क्या कारण थे कितना कर्जा था कर्ज 1,00,000 1,00,000 कर्जा कर्जे की वजह से आत्महत्या क्यों कर्जा कहाँ से लिया था बैंक से या प्राइवेट बैंक से लिया था कितना जमीन कितनी है जमीन 4 एकड़ क्या होता है उसमें जमीन में काही नाही सोयाबीन होता सोयाबीन सगळं होता काही किती वर्षापासून असं व्हायले शेतीमध्ये म्हणजे उत्पन्नच निघत नाही 2-3 वर्ष झाले 3 वर्ष हो 3 वर्ष फसल के बर्बाद होई पाणी की वजह से म्हणजे पीक कशामुळे गेलं पाणी नव्हतं म्हणून हां पाणी नव्हतं
पाऊस पडला नाही, खात पाणी घातलं, सगळं केलं, फुवारलं, सगळं केलं, मात्र पाणीच पडलं नाही. तो आपके आपके खेत में कोई बोरवेल या ऐसा कुछ भी नहीं? पाणी जी व्यवस्था काहीच नाही, सगळं म्हणजे पावसाच्या पाण्यावर अवलंबून आहे. पाणी ऊपर से मान्सून का पाणी. खर्चा कैसे चलता है, क्या करते हैं आप खर्चे के लिए? मजदूरी करते हैं? रोजाना जाता. कौन कौन करता है मजदूरी? आप करती हैं? दोनों दोनों करते हैं. कहाँ? खेत में मजदूरी करते हैं. एक दिन का कितना मिलता है आपको? रोजी कितनी है? 100 रुपए. 100 रुपए डेली काम मिल जाता है आपको? डेली का हाथ लगे आता पानी नहीं डेली लगाएगा कहा है. अभी कैसा है, जब बारिश चल होगा तब से कुछ मिलेगा काम. बारिश नहीं तो कोई खेत में काम ही नहीं, सब एक्टिविटी बंद है. तो इनको काम भी अभी नहीं मिल रहा. मी कृष्णा जोमे गावकर, नांदेड येथे दैनिक सकाळ माध्यम समूहाच्या जे कृषी संदर्भात दैनिक येतं अग्रवन, त्या अग्रवन दैनिकाचा नांदेडचा जिल्हा प्रतिनिधी. मराठवाड्यामध्ये नांदेड जिल्हा असेल, बीड जिल्हा असेल, या भागामध्ये आणि विदर्भामध्ये यवतमाळ जिल्ह्यामध्ये या भागामध्ये शेतकऱ्यांच्या आत्महत्या मोठ्या प्रमाणात मागील काही दिवसापासून होत आहेत हा एक चिंतेचा विषय आहे. आणि या दुष्काळी परिस्थितीमुळं शेतीचं उत्पादन घटून शेतकऱ्याच्या एकूण आर्थिक परिस्थितीवर विपरीत परिणाम झाला आहे. कुठंतरी संकुचित वृत्तीनं आत्महत्येचा मार्ग स्वीकारत आहेत. आत्महत्येमुळं काही शेतकऱ्यांना यातून मुक्ती मिळेल असं वाटत असतानाही, वाटण्याची काही शक्यताही नसताना शेतकऱ्यांना एक जाण आहे की आत्महत्येमुळं काय आपला जो कर्जाचा बोजा आहे किंवा आपले जे काही विषय आहेत, जी काही समस्या आहे ही मिटणार नाही. शेतीमालाचे भाव कमी असणं ही शेतकऱ्याच्या आत्महत्येचं कारण आहे. घराचा खर्च आहे, मुलांचं शिक्षण, मुलींचं लग्न, हे जे घरगुती जे विषय आहे, वाढणारे खर्च, याच्यामधून आपली सुटका होणार नाही म्हणून शेतकरी आज आत्महत्येच्या विचाराकडे वळत आहेत. आपका नाम? दत्ता. आपके बेटे का नाम क्या था? केशव. इनकी डेथ, मृत्यु कैसे हुई थी? मृत्यु फांसी दी थी. क्यों किया? कर्जबाजारी भरना, पैसे डाउन डाउन दोन वर्ष झालं. नापीक आली, शेतामध्ये लागला गोड काही घातलेलं निघणार झालंय. सोयाबीन चक वाळून गेलं. कितना कर्ज था टोटल? 80,000. वो जमीन के कागज लेते हैं क्या? लोन? हाँ, लोन सात बार लेते. कितना जमीन है आपका? दो एकड़. दो एकड़ में किसकी खेती होती है? सोयाबीन खेता. अभी घर का खर्चा कैसे चलता है? वही मजदूरी करके चला. केवल अकेले आप मजदूरी? कितना मिल जाता? 100 रुपए रोज ही. तर आज दिवस कामच लागत नाही, तुम्ही आता कामच नाही तर काय? कभी लगता कभी नहीं लगता. काम भी नहीं ना. स्मार्ट सिटी, ओ सिटी, ऐसा सिटी बोल रहे ना ये सब गवर्नमेंट. अरे ये पहले सुधार करो ना. बड़ा होके क्या बनना चाहेंगे? इंजीनियर. अपने बच्चों को खेती कराएंगे कभी? नहीं. क्यों? This is a microloan bank started by Dr. Charka and his associates that provide small loans for needy people. Yeah, hamare sachiv hai. Hello. Namaste. Ye bank ki vyavasthapak. Namaste. Kab se chal raha hai bank? 2003 se. Kali 26,000 rupaye mein chalu hue the. Ye start kiya Dr. Charka ne. Dr. Charka. तो ये गांव वालों को जैसे खेती वेती के लिए भी मिलता है? खेती वेती के लिए. और किस किस चीज के लिए मिलता है? हर एक चीज, धंधे पानी के लिए.
उसका प्रमुख उद्देश्य ये था जो साहूकार पास से जो पैसा लेते थे 10-5 रुपए टके से वो बंद करने का था, उनको मिनिमम रुपए में कर्जा देना था, इसलिए इसकी स्थापना हो गई। और इनका लोन टर्म क्या रहता है, 1 साल 2 साल कितना साल? 3 साल। उससे तो बेटर होगा तो 1 साल के अंदर देना पड़ता है। और अगर किसान नहीं दे पाए कर्जा वापस तो क्या करते हैं, कैसे वसूली होता है? ऐसा कोई अभी तक केस आया जो डिफॉल्ट हो जाते हैं जहाँ नहीं दे पा रहे हैं, ऐसे केसेस आते हैं आपके पास? एक तो है ना, एक तो है, बस ज्यादातर लोग वापस कर देते हैं। 7.5 करोड़ ₹7.5 करोड़ उसमें क्या हमने जो कर्जा दिया वाला है कम से कम 5 करोड़ के करोड़ से ऊपर होंगे। अपन दुष्काग्रस्त में अपन 2012 में ये किसान को चारा दिए थे अपन जानवर के वास्ते, ये ऐसा इसका पूरा, और टैंकर से पानी दिए थे गांव को। 2012 में क्या हुआ था यहाँ पे, बहुत अकाल हुआ सबसे, पानी का और चारे का, जानवरों के चारे का प्रश्न गंभीर। हमको ऐसा लगा कि ये तो ठीक है, ठीक है अपने गांव के लिए कुछ तो करना चाहिए, गांव में करने का है तो क्या करने का है, चारा वाटा बीज से तो कुछ होने वाला नहीं। तो फिर डॉक्टर सरकार बोले नहीं यहाँ पे सिंचन क्षेत्र बढ़ाने के लिए कुछ तो भी करना चाहिए, तो ये बांध बंदिश तो करने के वहाँ से 2012 से अपने काम चालू हो गया। एक कलेक्टर का पत्र यहाँ का, जो कलेक्टर है काम करने वाला बोलता है। इधर इंटरनेट की सुविधा है? ये है डॉक्टर चेटर, अभी है क्या? नहीं पेट में नहीं, दवा खाना चालू हो गया। तो आप लोग यहाँ सीख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं? सिलाई बुनाई कढ़ाई। आप लोग पढ़ते भी हैं? कहाँ, स्कूल में आसपास? मैं सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछना चाहूँगा कि आपको इसका इंस्पिरेशन कैसे मिला, आपका मतलब व्हाट केम टू योर माइंड? पहले ऐसा लगा था कि जैसे हम BMS में हमारे कुछ दोस्त इंजीनियर्स से कुछ सेटल हो गए, तो अभी हम तो हमारे सेटल हो गए, लेकिन हमारे जो साथी है वो पूरी तरह से सेटल नहीं थे, उन्हें खेती में और व्यवसाय में उनको इतना यश नहीं था। तो हमने सोचा कि वहाँ बेरोजगारों का लिए कुछ काम करें पहले, और उसके लिए हम कुछ करना चाहते थे, वो सिद्धिविनायक कॉम्प्लेक्स आपने जो शायद देखा होगा वो पहले बनवाएं, और उसके जरिए एक एक दो दो फाइल्स करके बैंकर्स के पास लोगों को लेके जाना, हमारे बच्चों को फाइल मंजूर करवा देना, उसको बिजनेस के बारे में गाइड करना, कहीं अपॉर्चुनिटी मिली तो नौकरी के बारे में उनको नौकरी लगा के देना, ये सब हम सोशल वर्क करते हैं। कब शुरू किया इसे आपने? 1995। So what he's saying is we're going to go see a well which was pretty much dried up for last 15 years, but because these guys created this check dam and the water percolated when it rained and the check dam collected water, it percolated through. गांव में कम से कम 1000 बच्चे बेरोजगार थे, खाली घूमते हैं फिरते हैं, माँ बाप की रोटियाँ खाते हैं, बस कुछ काम नहीं। There's the well. Let's see if there's water in there. Let's see what he's saying is true or not. It's dried up for 15 years. Look at that, there's water in there. Phenomenal. The check dam seems to be working. मतलब बयान नहीं कर सकता है कि बहुत खुशी हो रही है कि मैं पहली बार ऐसा देख रहा हूँ कि कोई इतना जागरूक है जिस एक्सपेरिमेंट करने का, जिसमें दम, जिसको बोलते हैं दम, है। क्योंकि बहुत सारे लोग डर के ही नहीं करते कि पता नहीं क्या होगा, कैसे नहीं होगा। ये कब से कर रहे हैं आप? ये मैं 20 दिसंबर 2013 को शिफ्टिंग कर रहा हूं यहां पे। 2 साल हुआ। अच्छा, एक क्रॉप हुआ मेरा, एक क्रॉप आ गया अभी, सेकंड क्रॉप, दूसरा क्रॉप है। तो आप पहले क्रॉप जो आपका हुआ उससे आप सेटिस्फाइड हैं?
बिल्कुल। तो आप ऐसा कंटिन्यू करते रहेंगे? बिल्कुल करते रहेंगे। और भी फार्मर्स आपके साथ हैं जो जुड़ रहे हैं? बहुत जुड़ रहे हैं, अभी 30-40 फार्मर का ग्रुप हुआ हमारा। आसपास जाके लोगों को शिक्षित करने का ट्राई किया बाकी के किसानों को? वैसे तो मैं हर इनको गोपाल पटेल को मालूम है, जैसा जैसा हम बाहर घूमते तो किसानों से चर्चा होती है। अभी खेती में कोई चांसेस नहीं है सुधारने के, ये हमारा पक्का हो गया। जब आप किसी को ऐसा सलाह देते हैं करने की तो आपको रेस्पॉन्स कैसा मिलता है फार्मर से? कुछ मिलता है। कैसा है, हमारे पास मनी नहीं है, पैसे नहीं है, कुछ करने का है तो पैसे की तो दिक्कत है। मेरे क्वेश्चन है कि जैसे आप किसी फार्मर से या किसी किसान से बोलते हैं कि मैंने ऐसा किया है, तुम भी ऐसा क्यों नहीं करते, तो उसका पहला जवाब क्या होता है? नहीं, अच्छा है, अभी आज के डेट में मेरे पास कम से कम 25-30 किसान आके गए और 2-3 तो मेरे एडवांस देके गए, मेरे पास इसका पौधा भी है। आप प्रिंसिपल हैं? आपका नाम क्या है? नीलकंठ। नीलकंठ। बच्चे लोग कितने बच्चे हैं इधर लगभग? 805। और टीचर्स कितने हैं? टीचर्स हमारे पास 27। देखिए, गवर्नमेंट से आपको पूरी हेल्प मिलती है जितना आप? मिलती है, लेकिन अभी जो अनुदान स्कूल को मिलना चाहिए तो वो अनुदान ये पूरे साल में नहीं मिला। अभी मैं तो नया हूँ हेडमास्टर, अभी एक साल मुझे हुआ है। आपको प्राइवेट डोनेशन भी मिलते हैं गवर्नमेंट के अलावा? जी नहीं, कुछ कोई भेदभाव ऐसा कुछ है लड़के लड़की के बीच में? लोग लड़के लड़की को बराबर पढ़ाते हैं? बिल्कुल बराबर। लंच तैयार हो रहा है लंच के लिए? हाँ, ये दिस इज द प्रिपरेशन फॉर द लंच। क्या बना? खिचड़ी बनती है इधर? खिचड़ी बनती है। ये कौन सी क्लास है? ये 10वीं। टू एन 1 का सूत्र है, हे इंग्लिश की नहीं, 1 एन 2 का विरुद्ध प्रकार है ये सूत्र है। आई एम सॉरी, ये किस चीज का क्लास चल रहा है? 10th का। कौन सा सब्जेक्ट? साइंस। साइंस What is 2 plus 1? 2 plus 1? 2 plus 1? 2 plus 1? 3. Very good. किसने बोला 3? किसने जवाब दिया? किसने बोला? आपका नाम क्या है? शानम। शानम, आपको टीचर अच्छी लगती हैं? अच्छी लगती हैं। क्यों अच्छी लगती हैं? अच्छा पढ़ाती हैं? आपको तो मैथ्स अच्छा है। 2 plus 1? Hello. Very nice. Good morning. अभी तो good morning है, good afternoon है? क्या time हो गया? 11 बजे। Good morning है, very nice, very nice. मैं भी time भूल गया। आपको अच्छा लगता है English पढ़ना है, bore लगता है? अच्छा, मैं किसी का test करता हूँ। आप बताइए। What is your name? What is your name? अरे वाह, यू अंडरस्टैंड इंग्लिश, यू अंडरस्टैंड इंग्लिश, यू अंडरस्टैंड वेरी वेल। नुसते चटात मारत शिकून मोठे व्हायचं का शेती करायचं आहे? शिकून मोठे व्हायचं। काय बनायचं तुला? पोलीस थानामध्ये पोलीस बन के कुछ गाव की दारू बंद करना है या कुछ तो कुछ करना पडेगा ना, गाव की सुधारणा तो करेगा ना तू? इवन मेरे खुद के घर में खारा पानी है, ऐसा कभी हुआ नहीं। कोई एनजीओ वाला बंदा देखा नहीं है कि मेरे गांव में आ रहा है कुछ कर रहा है। प्रॉब्लम बेसिकली ऐसा एक एनजीओ या दो एनजीओ या पांच एनजीओ मेरे को सॉल्व नहीं कर सकती, गवर्नमेंट को ही प्रॉब्लम सॉल्व करना पड़ेगा और मेन बात ये फार्मर को भी करना पड़ेगा। इस मोमेंट में फार्मर जो एक्चुअली जो सच में गरीब फार्मर है वो सिर्फ खेती के ऊपर डिपेंड है, उसको भी थोड़ा अल्टरनेट सोचना पड़ेगा कि ठीक है ये 6 महीना मैं करूँगा, बाकी के 6 महीने में घर में थोड़ी बैठा रहूँगा। इवन दो आत्महत्या से प्रॉब्लम तो सॉल्व होने वाला नहीं है, अपन सबको उसके खिलाफ एक्चुअल में साथ में रह के लड़ना है। और मुझे पर्सनली वैसे बचपन से लगता है कि सिर्फ खेती के ऊपर डिपेंड नहीं चाहिए इंसान, ठीक खेती है अपनी पूरी खेती है करनी ही चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है, पर सिर्फ उसी के ऊपर डिपेंड मत रहो, कुछ अल्टरनेट ढूंढो कि आप कुछ ना कुछ गुजारा कर लोगे तुम्हारे हर एक मन का। अब ये क्या करता है कि वो झाड़ों में जो क्या बोलते हैं उसको, मध मध, उसमें हिंदी में बोलो ना,
शहद शहद वो निकाल के वो उसका घर चलाता है। तो हमारे पास काम भी नहीं है, बाकी का कुछ भी नहीं है, लेकिन ये हर रोज सुबह में जाएंगा झाड़ों में देखेंगे जो भी एक किलो दो किलो जो है कि दो दो, दो 150 रुपए आ जाएंगे, उससे घर चलता है, गुजारा हो जाता है आपका। लेकिन मेहनत कर रहा है, मेहनत कर रहा है। कुछ ऐसे भी है कि जो मेहनत करते हैं, कुछ ऐसे भी कि मेहनत नहीं करते। आपके फैमिली में कितने लोग हैं? पांच लड़कियां हैं। पांच लड़कियां हैं, तो उनका शादी के लिए आप पैसा जमा कर रहे हैं? आप क्या करें, कुछ खर्च करते हैं, खर्चा करते हैं, कुछ लड़कियों को लगाते हैं शादी को। सब यानी एक लड़का है। आज शायद मिला कुछ? नहीं, ये अभी जा रहा है। जा रहे हैं, अच्छा। कितना शायद मिल जाता है? किलो डेढ़ किलो मिलता है पूरे दिन में। कितने का बिक जाता है वो? 300-350 मतलब। और डेली मिल जाता है आपको? 300-350 मतलब 8-10 हज़ार रुपये महीने मिल जाते हैं। बहुत अच्छी बात है। लेकिन वो सुबह से बाहर निकलता है ना, तब नहीं मिलेंगे ना। कुछ तो भी करना है, करता है, नाश्ता पानी करके निकल जा रहे हैं अब शाम में। वेरी नाइस, वेरी गुड, एक्सलेंट। ये जो किसानों की आत्महत्या का जो प्रॉब्लम चल रहा है यहाँ पे, आप उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? अपने कोई व्यूज कहना चाहेंगे? हम भी उस रास्ते में हैं। अगर ये रास्ता नहीं लेते हम तो हमारे लिए वो दूर नहीं है। किसान पानी वाला हो या बगैर पानी वाला, सिर्फ फिरक इतना है पानी वाले की थोड़ा आराम से हो जाता, और जब पानी वाला नहीं है उसका खर खर बचता, तकलीफ होती। आप बाकी किसान भाइयों से क्या बोलना चाहेंगे? मैं इतना बोलूंगा कि आत्महत्या करना ये कोई पर्याय नहीं। अपन जिंदगी में आए, मैं समझो आत्महत्या करता हूँ तो मेरे लिए पीछे जो बच्चे हैं, बच्चियाँ हैं, मेरी बीवी है, मेरा परिवार है, वो किस तरफ देखेंगे? ये ऐसे ही हालत में कुछ ऐसा नवीन प्रयोग अगर करे तो जिंदगी तो जी सकते अपन। शेतकऱ्यांना असा संदेश देईल की शेतकऱ्यांनी आत्महत्येचा विचार मनात सुद्धा आणू नये। आत्महत्येमुळे काही विषय मिटणार नाही, पण आत्महत्येमुळे आणखी प्रश्न वाढतील। आपले आपण कुटुंब आपण उघड्यावर सोडून जातो, हा विषय शेतकऱ्यांनी लक्षात ठेवावा। आपल्यानंतर आपल्या घरामध्ये कर्तव्य कोणी नसतं, सगळी जबाबदारी महिलांवर आणि मुलांवर येते, आणि ते तेवढे सक्षम नसतात जबाबदारी सांभाळायला। शेतकऱ्यांना विनंती आहे की कसल्याही परिस्थितीमध्ये आत्महत्या करू नका। आत्महत्या करून विषय मिटणार नाही, उलट विषय वाढेल, तरी शेतकऱ्यांना ह्या विषयाकडे वळू नये असं माझं मत आहे। ये प्रॉब्लम बेसिकली ऐसा एक एनजीओ या दो एनजीओ या पांच एनजीओ मिलकर सॉल्व नहीं कर सकती, ये गवर्नमेंट को ही प्रॉब्लम सॉल्व करना पड़ेगा, और मेन बात ये फार्मर को भी करना पड़ेगा। Oh,